सो हेलो गाइस, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ OBS स्टूडियो माइक सेटिंग्स फॉर रिमूविंग बैकग्राउंड नॉइस। तो अगर आप सोच रहे हैं इसके लिए आपको अच्छे से माइक्रोफोन्स या फिर हेडफोन्स की जरूरत पड़ने वाली, तो ऐसा बिल्कुल नहीं। आप सिंपल एक ईयरफोन की मदद से भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसमें बैकग्राउंड नॉइस बिल्कुल भी रिकॉर्ड नहीं होगी। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, ये जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये मैं एक अपने ईयरफोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आप देख सकते हैं इसमें आपको बैकग्राउंड में कोई भी नॉइस सुनाई नहीं देगी अगर मैं चुप हो जाता हूँ। तो देखा आपने कितने अच्छी तरीके से ये जो सेटिंग्स हैं ये वर्क करती है। तो इसमें मैं आपको ऐसे 4 फिल्टर्स बताने वाला हूँ जिनकी मदद से आप बैकग्राउंड नॉइस को रिकॉर्ड होने से रोक सकते हैं, यानी कि आपकी लाइव स्ट्रीम में या फिर आपके वीडियो में कोई भी बैकग्राउंड नॉइस रिकॉर्ड नहीं होगी। तो ये कौन से फिल्टर्स है, ये कैसे वर्क करते हैं, इस वीडियो में मैं आपको एक एक करके सभी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखिएगा। और इन फिल्टर्स पे चलने से पहले मैं आपको कुछ ऐसी दो बेसिक सेटिंग्स बता देता हूँ जो आपको सबसे पहले अप्लाई कर लेनी है आपके OBS स्टूडियो में। यहाँ से मैं माइक्रोफोन की सेटिंग्स पे चलता हूँ। यहाँ से आपको जाना है प्रॉपर्टीज पे और यहाँ से ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है और जो भी आपका माइक्रोफोन है वो सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आप जब आपका माइक्रोफोन सेलेक्ट कर लेंगे तो उसके बाद वापस से सेटिंग पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ से आपको जाना है आपकी बार एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज पे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ से आपको माइक्रोफोन की सेटिंग में एक ऑप्शन दिखेगा ऑडियो मॉनिटरिंग का, तो इस पे आपको ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है और यहाँ से थर्ड वाला ऑप्शन चूज कर लेना है जो कि है मॉनिटर एंड आउटपुट। तो इससे होगा क्या, जो भी आप बोलेंगे वो आपको सुनाई देगा जब आप आपके ईयरफोन्स वगैरह लगा लेंगे। तो इससे आपको पता चलता रहेगा कि आपकी ऑडियो कैसे रिकॉर्ड हो रही है, उसमें बैकग्राउंड नॉइस रिकॉर्ड हो रही है या नहीं हो रही है। तो मैंने अभी इसे ऑफ कर रखा है। यहाँ पर ये जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो मैं अपने ईयरफोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और मेरे पास अलग से कोई दूसरा ईयरफोन नहीं जिसे मैं पहन सकूँ। और अगर मैं इसी में इसे इनेबल कर देता हूँ तो ये जो मेरी ऑडियो वो खराब हो जाएगी। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आपके पास एक अलग से माइक्रोफोन या फिर हेडफोन है ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए तो आप इस ऑप्शन को इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ से अब मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। तो ये तो थी वो दो बेसिक सेटिंग्स जो आपको हर बार अप्लाई कर लेनी जब भी आप कोई वीडियो रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। अब यहाँ से मैं आपको बताता हूँ कि वो 4 फिल्टर्स कौन से हैं और वो कैसे वर्क करते हैं। तो यहाँ से आपको माइक्रोफोन की सेटिंग पे वापस से आ जाना है। अब की बार यहाँ से आपको जाना है फिल्टर्स पर। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं मैंने अभी यहाँ पर ये 4 फिल्टर्स लगा रखे हैं जिनकी मदद से मेरी ऑडियो में से आपको बैकग्राउंड नॉइस सुनाई नहीं दे रही होगी। तो देखा आपने मेरे बैकग्राउंड में कोई भी नॉइस नहीं है। लेकिन अगर मैं अभी इन्हें डिसेबल कर दूं, यहाँ से मैं इन सबको डिसेबल कर देता हूँ, तो अब आप देख सकते हैं मेरे बैकग्राउंड से आपको हिसिंग साउंड और हल्की फुल्की नॉइस सुनाई दे रही होगी। तो देखा आपने यहाँ पर अभी जैसे ही मैंने इन्हें डिसेबल किया तो यहाँ से मेरे बैकग्राउंड में से नॉइस सुनाई देने लगी। अब मैं वापस से इन्हें इनेबल कर देता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं मेरे बैकग्राउंड से जो नॉइस आ रही थी वो हट चुकी है। तो देखा आपने सिंपल इन 4 फिल्टर्स की मदद से आप आपके बैकग्राउंड में से जो नॉइस आ रही है उसे रिकॉर्ड करने से रोक सकते हैं। ये सारे फिल्टर्स काफी हेल्पफुल है, तो मैं इन्हें आपको एक एक करके एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं इन्हें यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। मैं आपको वापस से ये सारे फिल्टर्स अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ से मैंने ये सारे फिल्टर्स हटा दिए। अब मैं एक एक करके वापस से ये फिल्टर ऐड करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। अब यहाँ से सबसे पहला फिल्टर मैं नॉइस सप्रेशन लगा लेता हूँ, तो इस पे क्लिक करते हैं और ओके कर देते हैं। अब यहाँ से आपको मेथड पूछता है, तो इस ड्रॉप डाउन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो 2 मेथड आपको शो होते हैं। सबसे पहला तो आ गया स्पेक्स करके एक है जो कि लो CPU यूजेस और लो क्वालिटी दिखा रहा है। और यहाँ से सेकंड ऑप्शन है RN नॉइस जो कि गुड क्वालिटी और मोर CPU यूजेस बता रहा है। तो ये 2 तरीके के ऑप्शन आपको शो होंगे, तो इन दोनों में से आपको कोई भी चूज कर लेना। यहाँ से मैं फर्स्ट वाला चूज कर लेता हूँ। अगर आपका डिवाइस उतना अच्छा नहीं है तो आपको हमेशा फर्स्ट वाला डिफॉल्ट में ही शो होगा और ये काफी बढ़िया वर्क करता है। यहाँ पर मैंने जैसे इसको अप्लाई किया आप देख सकते हैं मेरे बैकग्राउंड से जो हिसिंग साउंड आ रहा था वो हट चुका है। तो देखा आपने ये फिल्टर काफी बढ़िया वर्क करता है और इसकी मदद से आप बैकग्राउंड में से हिसिंग साउंड वगैरह जो हल्की फुल्की नॉइस आ रही है वो सब हटा सकते हैं। अगर आपके में डिफॉल्ट सेटिंग वर्क नहीं करती, आपको इसे आगे पीछे करके देख लेना है। तो जहां भी आपको सही लगता है वहां पर आपको इसे रख लेना है। मेरे में ये डिफॉल्ट सेटिंग ही काफी बढ़िया वर्क कर रही है तो मैं इसे ऐसे ही रहने देता हूँ। अब हम वापस से चलते हैं इस प्लस वाले आइकन पे और यहाँ से सेकेंड वाला फिल्टर लगा लेते हैं कंप्रेसर और यहाँ से ओके कर देते हैं। अब कंप्रेसर में आपको काफी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर, लेकिन ऊपर के जो भी ऑप्शंस हैं आपको उन्हें चेंज नहीं करना है, उन्हें डिफॉल्ट में ही रहने दीजिए। बस आपको आउटपुट गेन एडजस्ट करना है। तो यहाँ से मैं इसे हल्का सा इंक्रीज कर लेता हूँ यहाँ पर
तो यहाँ पर आपने देखा मैंने इसे 5 dB तक इंक्रीज कर दिया, तो अब आप देख सकते हैं मेरी जो आवाज़ है वो थोड़ी तेज सुनाई दे रही होगी आपको पहले के मुकाबले में। तो इसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, यानी कि अगर आपको आपकी आवाज़ कम लग रही है तो आप इसे इंक्रीज कर लीजिए, और अगर ज़्यादा लग रही है तो आपको आपकी आवाज़ कम कर लेनी है। तो इसकी मदद से जो आपकी आवाज़ है आप उसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसमें आपको बस इतना ही चेंज करना है और ऊपर की सेटिंग्स को चेंज नहीं करना है, उन्हें डिफ़ॉल्ट में ही रहने दीजिए, बस आउटपुट गेन को चेंज कर लीजिए। तो अब हम यहाँ से चलते हैं नेक्स्ट फ़िल्टर की तरफ और इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हैं। अब की बार यहाँ से मैं लिमिटर वाला ऑप्शन चूज़ कर लेता हूँ और ओके पे क्लिक कर देते हैं। अब लिमिटर वाले फ़िल्टर में आपको 2 ऑप्शन देखने को मिलते हैं। फर्स्ट है थ्रेशोल्ड और दूसरा है रिलीज़। तो सेकंड वाले में आपको कोई भी चेंजेस नहीं करने, आपको सिर्फ थ्रेशोल्ड में चेंज करना है। तो इसे एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पर मैं इस विंडो को थोड़ा ऊपर की तरफ कर देता हूँ। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे माइक्रोफोन की फ्रीक्वेंसी आपको यहाँ पर शो हो रही है कि मैं कितना तेज बोल रहा हूँ। तो थ्रेशोल्ड करता क्या है, यहाँ पर आपको एक लिमिट सेट करके दे देता है, यानी कि उससे ऊपर आपकी आवाज़ कभी भी नहीं जाएगी। अब यहाँ पर ये -6 dB सेट है, मैं इसे हल्का इंक्रीज करके यहाँ पर -10 कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने इसे -10 dB पे सेट कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी आवाज़ कभी भी इससे ऊपर नहीं जाएगी, चाहे जितना भी तेज मैं बोल लूँ। तो ये जो फ़िल्टर है काफ़ी हेल्पफुल है अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं, यानी कि आपका कोई गेमिंग चैनल है, आप लाइव स्ट्रीम वगैरह करते हैं, तो अगर आप ये फ़िल्टर अप्लाई कर देते हैं तो एक सेट लिमिट से ऊपर आपकी आवाज़ नहीं जाएगी। अगर कोई ऐसा मोमेंट आता है, अगर आप गेम वगैरह खेल रहे हैं तो उसमें आप तेज़ी से चिल्ला देते हैं अगर बीच में, तो आपकी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। लेकिन अगर आपने ये फ़िल्टर लगा रखा है तो आपकी आवाज़ एक सेट लिमिट से ऊपर कभी भी आगे नहीं जाएगी। तो ये जो फ़िल्टर है काफ़ी हेल्पफुल है। अब यहाँ से हम चलते हैं अपने नेक्स्ट और लास्ट फ़िल्टर की तरफ। तो इसके लिए वापस से इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हैं और यहाँ से नॉइज़ गेट को अप्लाई कर देते हैं और ओके कर देते हैं। यहाँ पर ये जो नॉइज़ गेट फ़िल्टर है ये भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है आपके बैकग्राउंड नॉइज़ को रिमूव करने के लिए। यहाँ पर आपको 2 ऑप्शन देखने को मिलते हैं। टॉप में सबसे पहला है क्लोज थ्रेशोल्ड और सेकंड है ओपन थ्रेशोल्ड, और नीचे के जो ऑप्शन है आपको उन्हें डिफ़ॉल्ट में ही रहने देना है। अब मैं आपको बताता हूँ ओपन थ्रेशोल्ड होता क्या है। तो अभी यहाँ पर आपको -26 dB की डिफ़ॉल्ट सेटिंग देखने को मिल जाती है। तो इसका मतलब है कि आपके जो माइक्रोफ़ोन है उसमें अगर इस फ्रीक्वेंसी से ऊपर की आवाज़ आएगी तो ही वो रिकॉर्ड होगी, यानी कि तब तक आपका माइक्रोफ़ोन क्लोज़ रहेगा। जैसे मैं हल्का धीमे बोलता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो मैं धीरे से बोल रहा था लेकिन यहाँ पर मेरी आवाज़ रिकॉर्ड ही नहीं हुई, क्योंकि यहाँ पर ये जो फ्रीक्वेंसी है इसमें सेट हो रखी है। अगर मैं इस फ्रीक्वेंसी से ऊपर की आवाज़, यानी कि इससे थोड़ा तेज़ बोलूँगा तो ही मेरी आवाज़ रिकॉर्ड होगी। तो ये जो फ़िल्टर है काफ़ी हेल्पफुल है। इससे क्या होगा, अगर आप बोल रहे हैं और पीछे बैकग्राउंड में शोर हो रहा है या फिर कोई बोल रहा है तो उसकी आवाज़ आपकी माइक्रोफ़ोन में रिकॉर्ड नहीं होगी जब तक उसकी फ्रीक्वेंसी इस लिमिट से ज़्यादा नहीं है। ये काफ़ी हेल्पफुल है, इसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और क्लोज थ्रेशोल्ड है, यानी कि इस लिमिट से अगर धीमे होती है आपकी आवाज़ तो यहाँ पर आपका माइक्रोफोन क्लोज हो जाता है। तो यहाँ पर इन सेटिंग्स को आपको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है, जो भी आपको परफेक्ट सेटिंग लगती है। मैंने आपको दोनों ही एक्सप्लेन कर दिए कि ये कैसे वर्क करती है। तो यहाँ पर मैं अपने लिए ओपन थ्रेशोल्ड को -26 dB पर ही रहने देता हूँ, बस मैं क्लोज थ्रेशोल्ड को हल्का इंक्रीज कर लेता हूँ। तो ये जो सेटिंग्स है मेरे लिए काफ़ी बढ़िया वर्क करती है, तो मैंने इन्हें एडजस्ट कर लिया अपने हिसाब से। आपके लिए जो भी आपको परफेक्ट सेटिंग लगती है आपको उसे एडजस्ट कर लेना है। लेकिन अगर आपके बैकग्राउंड में ज़्यादा शोर नहीं होता है तो आपको इसे अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं। आप नॉइज़ सप्रेशन से ही हल्की-फुल्की हिसिंग साउंड या फिर फैन वगैरह की साउंड हटा सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसी जगह पर रिकॉर्ड करते हैं जहाँ पर गाड़ियों का साउंड या फिर शोर वगैरह ज़्यादा होता है तो आप नॉइज़ गेट अप्लाई कर सकते हैं और ओपन थ्रेशोल्ड को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जिसमें कि आपकी आवाज़ भी रिकॉर्ड हो और बैकग्राउंड नॉइज़ रिकॉर्ड ना हो। कि अगर आप इसे ज़्यादा इंक्रीज़ कर देंगे तो आपको तेज़ बोलना पड़ेगा, तभी आपकी आवाज़ रिकॉर्ड होगी। अगर आप हल्का भी धीमे बोलेंगे तो आपकी आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होगी। तो ये सारी बातें आपको ध्यान में रख के इस सेटिंग को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। तो ये थे कुछ 4 फ़िल्टर्स जिनकी मदद से आप बैकग्राउंड नॉइज़ को रिमूव कर सकते हैं ओबीएस स्टूडियो में, चाहे आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो या फिर कोई लाइव स्ट्रीम वगैरह कर रहे हो। तो ये आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर ज़रूर रख लीजिएगा। और अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी एक और मज़ेदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। गुड बाय।